ग्वालियर स्टेशन पर ट्रेन में चढ़ते वक्त गिरी महिला, आरपीएफ जवान ने बचाया। घटना का सीसीटीवी वीडियो आया सामने। ग्वालियर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 4 पर शनिवार देर रात जीटी एक्सप्रेस से चढ़ते समय हुआ हादसा। सुनीता नाम की महिला ग्वालियर से आगरा जाने के लिए जीटी एक्सप्रेस में सवार होने आई थी। ट्रेन चलने से जल्दबाजी में प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच गिरी महिला। ड्यूटी पर तैनात आरपीएफ जवान जितेंद्र सिंह ने तुरंत कार्रवाई करते हुए महिला को खींचकर बाहर निकाला। त्वरित कार्रवाई से बची महिला की जान।